हाय सांग मैंने नमस्कार मु मिली आपण मानक स्वागत जनाऊँ मो चैनल मिलीज ब्लॉग को सांग मैंने जमी मो लास्ट ब्लॉग रे आपण मानक देखी आम उटी कुन्नूर जाइलु बाय रोड। तो ये सांग मैंने आम टॉय ट्रेन रे जीवु। तो आम स्टेशन आसिक सांग मैंने पहुँची गलु टॉय ट्रेन रे जीवाई। तो ये देखूँ यहाँ हूँ उटीर उद्गम मंडलम टॉय ट्रेन स्टेशन जोटा उटीर रेलवे टॉय ट्रेन चलुची सेठी आम आसी जाइछु। तो सांग मैंने देखूँ एबे आम ट्रेन आसब। तो एबे आम जीवु ट्रेन रे उटीर कुन्नूर। तो सेटा आपण मानक सांग मैंने मुझे देखौची देखूँ सांग मैंने एबे ट्रेन आसिला। तो ये सांग मैंने बहुत कम कोच अच्छी 3-4टा थिबो कि एमती कौन कोच रही। तो कुन्नूर एमाने उटी आसीचंती एबे माने ओल्हेबे। तो आम ये ट्रेन रे जीवु तार टाइमिंग अलग रोचे सांग मैंने जदि आपण मैंने उटी आसुचंती ताहले टॉय ट्रेन रे निहाती जीवे। तो सांग मैंने एबे आम एठी बसी जाइछु। तो ये सब देखूँ टी प्लांटेशन होती बहुत तो भल ग्रीनरी टी प्लांटेशन उटी कुन्नूर आपण मानक मु देखी लास्ट ब्लॉग रे। तो से ही एबे सेटा एबे आम कवर करूँ पुणी ट्रेन रे। तो देखूँ सांग मैंने केते सुंदर व्यू अच्छी यार। तो ये सांग मैंने आपण मैंने देखिपे कि आर व्यू सब पाइन ट्री भी रही टी प्लांटेशन रही पाइन ट्री और टनेल भी बहुत सारा आसब। तो ये आम 1 आवर लगे उटी टू कुन्नूर जीवाई। तो सांग मैंने आपन जदि आसुचंती उटी ताहले निहाती आपण माने टॉय ट्रेन एंजॉय करंतु। बाय रोड भी भल लागिबो तार भी व्यू अलग और ट्रेन रो व्यू बहुत अलग रहउची बहुत भल लागिबो आपण माने निहाती एंजॉय करंतु। एटा सांग माने होची टनेल। तो टनेल भी बहुत सारा आसुची। तो सांग मैंने ये देखु आ गोटे सांग मैंने मुझे कही रखुची जदि आपण उटी कुन्नूर जीवे कि कुन्नूर उटी आसबे ताले 3 आवर्स बिफोर आपण मानक टिकेट करिया पड़िबो स्टेशन को जाइकी क्यू रे रहिया पड़िबो। तो सेटा टिके प्रॉब्लम होची सांग माने तापर आपण माने 3 आवर्स परे आसिकी आपण मानको टाइमिंग जेतेबेले थिबो ट्रेन टाइमिंग आपण माने सेतेबेले आसिकी ट्रेन रे चढ़ी परिबे। 3 आवर्स बिफोर ही आपण मानको टिकेट करिया पड़िबो। एटा टिके सांग माने मन रखिबे। एटा सांग माने देखंतु माने हिल्स एरिया रे केते सुंदर सुंदर सब विलेज होईची छोटे छोटे घर अच्छी। आठी देखो सांग मैंने केते सुंदर सब फार्म करिकी फसल करिकी सब गछ लगे सब विलेज जमती आमर माने गाँ पटे जमती सब रोचे चाषबास करुँच चाषबास करिकी सब रही हिल एरिया रे टी प्लांटेशन सब करिकी। तो ये सांग मैंने आम स्टेशन आसिक पहुँची गलु। ए स्टेशन हूँ तार ना हूँ केटी। तो 3-4टा खंडे स्टेशन आसब तापर आम कुन्नूर पहुँची जीवु। देखो सांग मैंने आर सब व्यू पाइन ट्री आउ केते सुंदर तार सब व्यू अच्छी बहुत भल लगे आम मान तो भल लगे आम पिला माने भी बहुत एंजॉय कले सब लोग एंजॉय कर सांग मैंने ये देखु।
देखो यहाँ हूँ कुनूर स्टेशन आम तो ओह्लि सारे सांग मैंने आम जीवु कुनूर एक्सप्लोर टी करने तो कुनूर बुलाबुली करके पुणी रिटर्न करूँ। तो सांग मैंने जदि मो वीडियो आपको भल लगी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब निहाती करदेवे। तो ये देखो सांग मैंने आम टे माने ठिया हो हजबैंड टे वीडियो कर दौरान। तो ये देखो केते ट्रेन आसिक जस्ट पहुँचला सांग मैंने ये केते भिड़ हो गले। तो किए कुनूर जीव किए कुनूर आसो किए उटी जीव तो से समस्ते ये सांग मैंने गोटे भल जिनस होने बहुत लगेज भी नहीं जापरेंगे सेमती ना कि लगेज्र किसी इश्यू रोचे तो लगेज भी आप जितना भी चाहिए नहीं जापरेंगे लगेज। तो सांग मैंने यह रहा उटी रू कुनूर ट्रिप जदि आपण मानकु भल लगुच लाइक शेयर सब्सक्राइब तो करदेवे एंड पुणी देखा नेक्स्ट ब्लॉग रे। रही नमस्कार।